भगवान नारायण कहने लगे आइए आइए महात्मा नारद आइए, बड़े दिन के बाद में आए हो। नारद बोले प्रभु हम आपका गुणगान करते हैं, रात दिन भजन करते हैं, वो बात अलग है, लेकिन आज के बाद में हम ऐसे वैसे साधु नहीं रहे, ऐसे वैसे महात्मा नहीं रहे। मतलब हमने कामदेव को जीत लिया, और भला कामदेव हमारा क्या कर सकता था? बच्चा बच्चा हमारे बारे में जानता है, आखिर को हमारे लिए कहते हैं बाल ब्रह्मचारी देव ऋषि। भगवान कहने लगे जानता हूं, कहने का मतलब है नारद इतने घमंड में भूल गए, जो कही हुई शंकर जी की बात को भूल गए। आहा समझ सके हर की माया, इतना भारी अभिमान किया। शंकर जी की बात को भूल गए। भगवान कहने लगे नारद मैं जानता हूं तुम बाल ब्रह्मचारी हो, भला तुम्हारा कामदेव क्या बिगाड़ सकता था? नारद बोले प्रभु देखो तुम समझ गए है ना, कामदेव हमारा क्या कर सकता था? बोले हाँ। अब नारद जो थे वहां से चलते हैं। भगवान ने विचार किया इसका मतलब है कि हमारे भक्त नारद के लिए अभिमान हो गया। अभिमान तो अपने भक्तों का अभिमान दूर करने के लिए भगवान ने एक माया रची। कहते हैं कि भगवान जो है दुश्मनों का घमंड चाहे देर में दूर करें, लेकिन अपने भक्तों का अभिमान जो है नारद बहुत जल्दी दूर कर देते हैं। नारद का घमंड दूर करने के लिए भगवान ने एक माया रची, एक बहुत सुंदर अच्छा सा नगर बसाया। तेहीपुर बसहि शील निधि राजा, एक शील निधि नाम के राजा उसमें पैदा किए। विश्व मोहिनी तासु कुमारी, और विश्व मोहिनी जो थी एक बहुत ही सुंदर लड़की उनके लिए दी। अब क्या हुआ, नारद तो उधर चले गए, उधर उस विश्व मोहिनी का स्वयंवर होने वाला था। स्वयंवर, बंधन बारे लगाए जा रहे थे, चौकियां बिछवाई जा रही थी, बड़ा सुंदर नगर सजाया गया। और इधर देवऋषि नारद जो थे जब भ्रमण करने के लिए आए भूतल पर, तो उनकी नजर उसी नगर पर पहुंच गई। नारद सोचने लगे बड़ा बढ़िया नगर है, बड़ा सुंदर नगर है ना, चलो यहाँ के राजा से मिलना चाहिए कि राजा कैसा होगा। अब नारद उस नगर में प्रवेश करते हैं और महाराज शीलनिधि के दरबार में पहुंच गए। और शीलनिधि ने जैसे ही देखा कि महात्मा जी आए हैं तो उठकर के सम्मान दिया, प्रणाम किया। और शीलनिधि जो थे वो नारद से बोले आओ बैठो आसन पे, क्या इच्छा नाथ तुम्हारी, क्या
कछुदान कहो क्या सेवा करूं तुम्हारी। सेवा करूं तुम्हारी महात्मा सेवा करें तुम्हारी। क्या बोलो कछुदान कहो क्या सेवा करें। संत शिरोमणि द्वार द्वार पे कभी किसी के न जाते। संत शिरोमणि द्वार द्वार पे कभी किसी के न जाते। होते हैं सौभाग्य संत के तभी दरस मिल पाते। आइए महात्मा जी बड़े सही समय पर आना हुआ। शील निधि ने नारद को आसन दिया, नारद आसन पर बैठ गए। अब नारद बोले महाराज आप एक बात बताओ, ये आपका नगर इतना सुंदर सजाया गया है, क्या बात है। शील निधि कहने लगे नारद हमारे एक लड़की है जिसका नाम है विश्वमोहिनी और देखने में बहुत सुंदर है। विपिन जवाब दिया हमारी एक लड़की है विश्वमोहिनी बहुत ही सुंदर है और 2 दिन के बाद उसका स्वयंवर है और तुम सही समय पे आए हो। ऐसा करो आए हो ना तो हमारी लड़की विश्वमोहिनी की हस्तरेखा देख लो और देख करके ये बता दो कि उसका विवाह किसके साथ में होगा। दिन दशा देख लेते हो ना। नारद बोले हमने कामदेव को जीत लिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम दिन दशा नहीं देख पाएंगे। बुलाओ अपनी लड़की को जरूर बताएंगे। आहा